नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे अजमेर डिवीजन द्वारा पर्यटन की दृष्टि से पुराने भाप के इंजन का अनुभव देने वाली वैली क्वीन ट्रेन का संचालन किया गया है। 60 सीटों वाली ये स्पेशल गाड़ी यात्रियों को मारवाड़ जंक्शन से खामली घाट और वहां से वापस मारवाड़ जंक्शन तक की अविस्मरणीय यात्रा का अनुभव देगी। ये वैली क्वीन प्रत्येक मंगलवार, बुधवार और शुक्रवार को उपलब्ध होगी, जो आपको हरी भरी घाटियों, पहाड़ियों, पुलों, जलधाराओं, वनस्पतियों और वन्य जीवों से भरे सुंदर मार्ग का अवलोकन करवाएगी। प्रस्तावित दिनों पर मारवाड़ जंक्शन से सुबह 8:30 बजे इस ट्रेन का संचालन होगा और सुबह 9:20 पर फुलाद स्टेशन पर इस ट्रेन का 15 मिनट के लिए ट्रेन का स्टॉप होगा। सुबह 11 बजे खामली घाट स्टेशन पहुंचकर ये ट्रेन वहां रुकेगी, जिससे यात्रियों को इस क्षेत्र में भ्रमण करने के साथ ही यहाँ की प्राकृतिक सुंदरता को देखने का अवसर मिलेगा। खामली घाट पर 4 बजे तक रुकने के बाद ये ट्रेन वापस फुलाद के लिए प्रस्थान करेगी और शाम तकरीबन 5:20 पर ये ट्रेन मारवाड़ जंक्शन पर पहुंचेगी। इस पूरी यात्रा का व्यय मात्र 1900 रुपए प्रति व्यक्ति निर्धारित है। वैली क्वीन पर यात्रा बुक करने के लिए IRCTC की वेबसाइट www.irctc.co.in पर ब्राउज करें।